फिर जो कहते थे ना बाबे हमें कि पुत्र हुण वो ठंडा ही नहीं रही है। बाबे वो हमारे बुजुर्गों को देखें। स्नो इज रेगुलरली फॉलिंग। यूजली पिछले 3 और 4 आवर से जो है स्नो फॉलिंग हो रही है और रोड तकरीबन ब्लॉक हो चुके हैं। ओह माय गॉड। अस्सलाम वालेकुम जी। आज हमको व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। हेलो हाय व्यूवर्स, आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं बर्लिन का यूनिवर्सिटी ऑफ बर्लिन। ये है फ्राई यूनिवर्सिटी ऑफ बर्लिन। यू कैन सी कैसे स्नो फॉलिंग हो रही है। और जो है हम पाकिस्तान में हमारे पास होता है जो टेम्परेचर वो 4 और 5 डिग्री पे होता है, तो हम कहते हैं बड़ी ठंड आ गई भाई। देखिए अब हम -2 पे जा रहा है, कहाँ पे -4 पे अभी टेम्परेचर है, 5 पे होने वाला है थोड़ी देर तक। तो सरवाइव कर रहे हैं भाई। ये जो कहते थे ना बाबे हमें कि पुत्र हुण वो ठंडा ही नहीं रही है। बाबे वो हमारे बुजुर्गों को देखें, उनको बताएं कि जी ये ठंडे देखें। यहाँ पे भी तो लोग सरवाइव करते हैं। हाँ सही बात, हम भी कर रहे हैं भाई। तो सरवाइव करना पड़ता है। बड़ी ठंड है भाई, प्रदेश है, प्रदेश में हम आए हुए हैं और ये लोग साइकिलों पे भी आए हुए हैं। ठंडों में हम जो है कर रहे हैं, ठंडों में हम पढ़ रहे हैं। वो पढ़ रहे हैं जी, पढ़े ठंडे ठंडे वेदर में। अब घर जाएंगे तो जाके रोटी भी पकावांगे। तो बर्फ़ हटाने वाली मशीन लेके जा रहे हैं, साफ करने वाली। कि कंटिन्यूसली पिछले 3 और 4 आवर से जो है स्नो फॉलिंग हो रही है और रोड तकरीबन ब्लॉक हो चुके हैं। सो दैट्स व्हाई यू कैन सी हियर लाइक सो ये है जी हमारी फ्राई यूनिवर्सिटी बर्लिन जर्मनी। हम हैं और हमारे साथ भी हम हैं और हमारे साथ स्नोफॉल है। अभी 3 घंटे से पिछले से। तो ये देखो कितनी बर्फ है। Yeah, it's too cold weather here. You can see all of things are covered by snow. Yeah. इधरों आ गई। दूर तक खड़ा हो गया और तक ले गया। मंडी भी गई है। हाँ तेरी खैर मने दोनों बात है दोनों पागियां दोनों स्कर्द वाली भी बना ला तू स्नैप बना रही है। स्नैप नहीं बना रहा वे जी, स्नैप नहीं बना रहा मैं तो वीडियो बना रही हूँ। Snow is regularly falling and train is coming. Oh my god. Yeah. So अच्छी आ रही है वीडियो चलता।
सही आ रही वीडियो। दरख्तों साइड जो जो खुली जगह आ गई ना। असा भाई उधर आना चाह रहे हैं, मैं तो उधर आना चाह रहा, मी ने तो अपनी बेगम को चल जाना। वो चाचा बड़ी तेज़ हो गई पिछा। ये तो तैवा जमा दे हैं। लिस्टनबर्ग भारा हो गया, कम भारा हो गया। भला कहता मैं अगली दफ़ा ऐस महीने चाहता मैं 150 घंटा लाना। वो जो खलोते सी ना उदों हो आ रही सी। नहीं इनू स्लो किया ना चाचा इस वीडियो नू, इन्ना ही आ जाना ना इतवार। हैं